तो आज हम आए हैं एक गांव में जो बहुत ही पिछड़ा हुआ गांव लग रहा है। तो चलिए यहाँ के लोगों से जानते हैं कि ये गांव इतना पिछड़ा हुआ क्यों है। तो ये बताइए, आप लोग चरवाहा हैं? नहीं, मोदी जी के दामाद हैं। काहे भड़क रहे हैं जी? अच्छा ये बताइए, आपके गांव में विकास हुआ है? नहीं पता सर, हम गांव में नहीं थे, हम डॉक्टर घर गए थे, बीमार थे ना। अच्छा, जैसा कि चुनाव आने वाला है तो आप अगला प्रधानमंत्री किसको देखना चाहते हैं, नरेंद्र मोदी या राहुल गांधी को? देखिए, हमको कैंसर है, वैसे भी 2-4 दिन में हम मर जाएंगे, तो आप लोग अपना देख लीजिए।